है तो बाहर आ जाए। किसी ने जाना है तो आ जाए, पानी और आ रहा है पीछे से। लोग डेफिनेटली हैं, सारे तो थोड़े ही निकले। सारे अगर कोई घर में है, बाहर जाना है तो आ जाए, पानी पीछे से और आ रहा है, परेशानी हो जाएगी। है तो आ जाए बाहर आपसे। अली कौन सा घर था? आगे आपको 10 आप अगर कौन सा है? आगे आगे है, चलें जरा आगे आप। आगे वो लेफ्ट वाइट वाला।